कभी फुर्सत मिली तो जरूर लिखूंगा उन खूबसूरत लम्हों को, जब मैं साइड पर पूरे दिन मजे करता था। मैं किसी से नहीं, बस एक शख्स से मैं डरता था। हमारी हरकतें उन्हें पसंद थी, मगर उनके तजुर्बे को सलाम है। माना कि आज हम आजाद हैं, मगर उनके हुनर के आगे हम आज भी गुलाम हैं। उन्हें हम पर, हमें उनकी कारीगरी पर नाज है। जिनसे हमने हाथ का हुनर सीखा, वो लाखों में एक हमारे उस्ताद है।